आज आपको मैं कुछ गाड़ी के अंदर अगर आप ब्रेक लगा रहे होते हैं तो गाड़ी के ब्रेक में से अजीब सी आवाज़ आने लगती है। तो उसकी दो वजूहत होती हैं। एक तो वजह ये होती है कि आपके ब्रेक ही ख़त्म हो गए, तो उसका तो कोई मसला नहीं है क्योंकि वो तो आप चेंज कराएंगे। लेकिन एक मसला होता है कि आपने गाड़ी के ब्रेक आपके बिल्कुल सही है, लेकिन जैसे ही आप ब्रेक लगाते हैं तो उसमें से चिड़चिड़ाहट चिड़ मुझे नहीं पता क्या कहते हैं, मतलब एक अजीब सी आवाज़ आती है जो कि ना आपको ब्रेक के अंदर आवाज़ आती है। इंग्लिश में तो उसको हम कहते हैं स्क्वेल। यहाँ पे देखें आप, इस पे लिखा हुआ है स्टॉप ब्रेक स्क्वेल। अच्छा, तो होता क्या है कि जिस हम जो डिस्क ब्रेक होते हैं उन डिस्क ब्रेक के ऊपर एक ये प्लेट होती है, स्टील की प्लेट। आप जरा इसको गौर से देखें, ये एक स्टील प्लेट होती है जो कि ये डिस्क ब्रेक है, ये इसके पीछे की तरफ होती है। इसका बड़ा अहम किरदार होता है। ये हर किस्म की वाइब्रेशन को अब्जॉर्व करता है, ये हीट को ट्रांसफ़र होने से रोकता है। और इसके पीछे क्योंकि जो पिस्टन होता है, इसके पीछे पिस्टन होता है, तो ये उसके अंदर जो है एक मतलब मीडिया बना पैदा करता है ताकि आपके जो वो है पिस्टन है उससे डायरेक्ट कांटेक्ट ना हो, इसका इस प्लेट के थ्रू हो और वाइब्रेशन को वो स्टॉप कर सके। तो होता क्या है, अब आप यहाँ पे देख रहे हैं इसके अंदर जब आप गाड़ी का इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो इस तरह ये बीच में से ही जो प्लेट है वो यहाँ से जंग करके बीच में से गायब हो जाती है। तो ये एक प्रॉब्लम होती है। यहाँ पे आप देख रहे हैं इसके अंदर जंग लग गया सारा, यहाँ से प्लेट ख़त्म होती जा रही है। ये तो खैर कलर है। इसके अंदर बाज़ औक़ात यहाँ पे एक आपको ये दिखा रहा हूँ कि ये एक प्लेट होती है जो कि इसके पीछे है, जो कि इतने हिस्से में तो सही नज़र आ रही है। अच्छा, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे भी आपको एक प्लेट नज़र आ रही है और इसके ऊपर है, इसके ऊपर एक कोटिंग होती है। ये जो आपको ये दिखाई दे रहा है, ये चीज़, ये एक कोटिंग होती है, बड़ी स्पेशल किस्म की कोटिंग होती है ताकि आपकी गाड़ी के अंदर वो आवाज़ ना पैदा हो। अच्छा, दूसरा मेरे पास एक ये वाला मौजूद है, इसके अंदर तो मौजूद ही नहीं है, यानी वो प्लेट ही नहीं है। तो इससे क्या होगा कि इस ब्रेक पैड को इन्होंने लोहे के टुकड़े के ऊपर, ये रहा लोहे का टुकड़ा आपको दिखाई दे रहा है इतना पोर्शन, इसके ऊपर इन्होंने डायरेक्ट इसका ये पैड पेस्ट किया हुआ है। तो क्या होगा कि इसके अंदर जो है आपको खासी वाइब्रेशन महसूस होगी। आपको अपने मुल्कों में यही वाला मिलेगा क्योंकि वहाँ तो कोई चीज़ ऐसी नहीं होती। यहाँ पे आप देखें इसके अंदर क्या है, ये ब्रेक पैड है, ये स्टील पैड है और ये डंपिंग किस्म की एक प्लेट होती है जो कि हर चीज़ को ऑब्जर्व करती है। तो होता क्या है कि अब आपके ब्रेक तो बिल्कुल सही हैं, तो आपके पास एक ही ऑप्शन है, या तो आप उसको चेंज कराएं। अब आपने तो बिल्कुल नए डलवाए हुए हैं, अभी भी उसको 6 महीने या साल चलना है। तो ऐसे में हमारे पास एक ये ब्रेक स्क्विल किस्म का एक लोशन आता है। तो इसका क्या करते हैं कि अगर आपकी गाड़ी में इस किस्म की आवाज़ आ रही है तो इस प्लेट के ऊपर आप जो है ये जो है में आपको ये वाला किस्म का एक केमिकल आता है जो कि आप इसको लगाते हैं, ये आप दिखाई दे रहा है, या आप इसके ऊपर पूरा पेस्ट कर देते हैं इस तरह कर करके। तो इससे क्या होता है कि ये आप इसके बाद आप इसको तकरीबन 10 पूरे पे करना है। मैं आपको दिखा नहीं रहा क्योंकि मुझे ज़रूरत नहीं है इसकी, मैं इस पर सारा इस्तेमाल नहीं कर रहा। तो इससे क्या होगा, थोड़ी देर में ये जब ड्राई होने लगेगा, इसके बाद आप इसको जो है गाड़ी में लगाएं तो आपकी गाड़ी के ब्रेक में से आवाज़ें आना बंद हो जाएंगी। शुक्रिया।